हम ज़िला सरगोदा तहसील सिलांवाली से आए हैं। तकरीबन हमें कई जगह से इलाज करवाया भाई का, कई डॉक्टरों के पास गए हैं, कहीं से फ़र्क नहीं मिला। अब हम रावलपिंडी आए हैं कमाल हॉस्पिटल में, जहाँ से हमें 100 में से 100% फ़ायदा मिला। इससे मेरे भाई को बेहतरी भी हुई है, क्योंकि तकरीबन कई जगह पे गए हैं तो बगैर दवाई के और बगैर किसी ऑपरेशन के भाई का इलाज करवाया, जिससे भाई को माशाल्लाह 100% आराम आ गया।